Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Nanda Sahoditam Sri Nanda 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 Bande Radhika Charanodayam Gopijana Samayuktam Binda Vanam Vāñcā kalpataru vāśya kipāsindh bevacu Patitānaṁ pāvane bhavaśya vibhyo namo namaha Mūkhaṁ karoti vāchālaṁ pangum laṁ hayate girim Yat kipātam haṁ vande paramānanda madhavam Vṛndāvi tulsidebvai piyāvi kesvasacu Shnabhakti pade devi sattva vattvai namo namah Narayana namaskritta naranjaiva narottama Devin saraswating vyasam tato jayo mudire Sankirtane krishna katho upadeshe Gauriya patrasya prakasane cha Sadhanurakta guru bhakti yukta Bhakti Pramadaksha Jagodaranya Deyam Sada Parivavagna Mavishtaduham Tethas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Bhitatiham Panatapal Bhavadiputam Bande Mahapurushate Charanarvindam Yat Pada Pallavanaka Chandamani Chattaya Bhishpuruji tokim apiko bodhushu adarshi Purna nuragara sasagara saramurti Saradhikami kada kifam karushi Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Siyadvaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Ajanulambita bhujau kanaka bodhato Sankitanaika vitaro kamala yataksha Vishambaro dujavaro jugadharma palo Bande yagat priyakaro karuna bhataro Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Namami Gange Tava Pada Pankajam Sura Surair Vandito Dibha Rupam Bhuktin cha muktin cha tadasinitam Bhavanurupena sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tubham bhagam Narayano priyamananga madapaharam Varanasi Purapati Bhajavishanatham Vagi Shayushu Vadane Lakshmi Riyasacha Vakshashi Jasyasti Hidai Sambhid Tvam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama,
Ram Ram Hare Hare Adyantavant Evaisham Lokaha Karma Vinirmita Duksho Darakas Tamo Nishtha Khudra Manda Sucharpita Adyantavanto Evaisham Lokaha Karma Vinirmita Duksho darakaha stamo nishtha khudra manda suchar pita Maryar pitamatmanaho sabho nirapakshasya sarvataho Mayatmana sukham yattat kutaho sad visvayatmanam Gauriya Goshtipati Sisila Bhakti Siddhanto Saraswati Goswami Jagat Bhopad Jagat Guruji ne bataye hum log ka sabse bada kartavya kya hai Gauriya Goshtipati Sisila Bhakti Siddhanto Saraswati Goswami Jagat Bhopad Jagat Guruji ne bataye hamara sarvapeksha प्रधान कर्तव्य क्या है श्रील प्रभुपाद जी उत्तर दे रहे हैं श्रील प्रभुपाद जी कह रहे हैं यह मनुष्य शरीर क्षणभंगुर है तत्रापि दुर्लभम मन्ने वैकुंठ प्रिय दर्शनम यह शरीर क्षणभंगुर है कभी जा सकता है कोई सियोरिटी नहीं इसमें और अतीव दुर्लभ प्रभुपाद जी कह रहे हैं अतः जितना किस्म का पाषंड भाव अपराध और वृथा कार्य में समय खराब ना करते हुए हरि भजन करने में मन लगाना ये सबसे बड़ा चीज है फालतू कामों में अपना समय को गंवाना ठीक नहीं सब छोड़कर हरि भजन में ही मन देना मन लगाना यह सबसे बड़ा कर्तव्य है बहु जन्म बाद 84 लाख यानी भटकते हुए मनुष्य जन्म प्राप्त हुआ है यह मनुष्य जन्म यह जन्म सबसे दुर्लभ है सिर्फ दुर्लभ नहीं सुदुर्लभ है और निश्चित रूप में ये शरीर जो है अनित्य अर्थत हो जब भी जानते हैं कि शरीर अनित्य है कभी जा सकता है फिर भी अर्थत हो अर्थत मतलब हमारा धर्म अर्थ काम मोक्ष ये सब हम जानते हैं किंतु लेकिन यहां जो अनित्य होने से भी परमार्थ हो भगवत जी महापुराण में है अनित्य अर्थदो ये अर्थदो है ये परम अर्थदो इसका मीनिंग है जब भी अनित्य है फिर भी बहुत कुछ हो सकता है इसी जन्म में सिद्धि भी हो सकता है भक्ति सिद्धि बुद्धिमान व्यक्ति जो चतुर व्यक्ति जो है सो ये शरीर रहते हुए फालतू सब क्रियाकर्म समय खराब ना करते हुए ये चरम कल्याण को प्राप्ति करने के लिए प्रचेष्टा करे बुद्धिमान व्यक्ति करता है चेष्टा इसी में और ये चरम कल्याण लाभ करने के लिए सद्गुरु तत्वज्ञानी गुरु का चरण आश्रय करना जरूरी है कहने अकेले कोई आदमी किताब पढ़ के किसी अपना कोशिश से जो प्रहलाद महाराज जी बार बार कहें भागवत जी महाप्राण में मोतीर न किसने परुतो शतोबा मिथो विपद्ये तो गृह प्रधान जिसका अंदर में संसार कैंसर बना के बैठा हुआ है जिसका अंदर में संसार पूरा कैंसर बना के बैठा हुआ है वो लोगों के लिए संभव नहीं कि किताब पढ़ के भगवान को जान ले मोतीर्ण कृष्ण परतो सतोवा
personal by personal effort or by the help of somebody. Mutirna Krishna Parato Sato Mithobhade to Grihabratan. Jo Grihabrata hai, jo sansari hai, ekdam corrupted sansari. Sadhu ban ke bhi corrupted sannyasi. Corrupted hoke baitha hua hai. Bhagavad Ji Mahapuran ka jo महिमा है पद्म पुराण का, वहां ये सब सारी चीज लिखा हुआ है सुंदर. शूद्रः प्रतिग्रहिष्यन्ति तपोवेशोपजीविनः, शूद्रः प्रतिग्रहिष्यन्ति तपोवेशोपजीविनः, अधर्मं भक्षन्ति धर्मज्ञा अधर्मज्ञा अधिरूढो उत्तमासनम्. Dharmam bhakshanti adharmagya adhiruro uttamasanam. Ye kali ka natak hai. Kali kal mein isse badhkar kuch ho hi nahi sakta. Sambhav nahi. Ek rasta hai si Chaitanya Mahaprabhu ka dikhaya hua. Mahaprabhu ka koi niji jan jo hai, uska charan mein sharanagat ho to sambhav ho sakta hai. Phir bhi koi guarantee nahi hai, kyunki kapat bhav hamara andar mein aa jaye to guruji kya kar sakta. Muskil. सबसे बड़ा चीज है लाभ पूजा प्रतिष्ठा, सबसे बड़ा चीज है, इससे बढ़कर और कुछ नहीं है दुनिया का सामने, इससे बढ़कर कुछ है ही नहीं. इसलिए प्रहलाद महाराज जी कह रहे हैं कि अपना प्रयास प्रतिष्ठा से का या दूसरे का हेल्प लेने से भगवान को जानना संभव. एकमात्र भगवान का जो भक्त है, इसका अगर कृपा हो जाए तो संभव हो सकता है. मोतीर्ण कृष्णे परोतो सतो वा मिथ्योपपद्ये तो गृह बताना अदांत गोविर विशदाम तमिश्व. अदांत मीन सेंस ऑर्गन का ऊपर कोई कंट्रोलिंग नहीं, माइंड का ऊपर कुछ कंट्रोलिंग नहीं, ऐसे ही जिंदगी जा रहा है. तो चरम कल्याण, एब्सोल्यूट कल्याण जो है, चरम कल्याण लाभ करने के लिए सदगुरु पदाश्रय ये जरूरी है. और सदगुरु हमारा जो बहिर्मुख रुचि, हमारा जो मन जो है, इंद्रियां जो हैं, जितना सारे इंद्रियां हैं, सारे बाहरी दुनिया का ओर रमने के लिए दौड़ रहे हैं, बाहरी दुनिया के बहिर्मुख. सो सदगुरु परिवर्तन करने के लिए शिष्यों के सामने, ये बद्ध जीवों के सामने भगवान का बातें, नित्य जगत का बातें कहते कहते इसका मन को चेंज करने का कोशिश करता है. बहिर्मुख रुचि का अनुकूल मतलब जो मेरा प्रिय है, इसका अनुकूल में गुरुदेव कभी बातें नहीं करते. बद्धजीवों का जो रुचि है, स्वाभाविक जो डर्टी रुचि है, कदाकार रुचि है, इसका अनुकूल में कोई सदगुरु बातें नहीं करते. हम लोगों का सबसे बड़ा कर्तव्य है, एकमात्र कर्तव्य, नित्य कर्तव्य जो है कृष्ण भजन. कृष्ण भजन का बारे में ही सदगुरु कहते. जब भी ये मेरा अच्छा नहीं लगता, हमारा रुचि का अनुकूल में कभी बोल नहीं सकता गुरुजी. ये जगत का जो आम आदमी है और ये जगत का जो मेटेरियल आदमी है, साधु बन के बैठे हुए हैं मेटेरियल, ये तो हर वक्त तमाम दुनिया को आकर्षण करने के लिए बद्ध जीवों का अनुकूल विषय का ऊपर भाषण देते हैं. ये जगत का जो है सब आदमी जो है, किसी भी हालत से हमारा अटेंशन को खींचने का कोशिश कर रहा है. ये साधु मन के रुचि का अनुकूल में ऐसा ऐसा गाना करे, म्यूजिक करे, कुछ भी करे, जैसे लोगों का आकर्षण हो जाए. ये लोग
हमारा प्रिय होने का कोशिश करता है। गौरकिशोर बाबा जी महाराज का सामने जो भी आते थे वो ऐसा सुंदर बातें करते थे, निष्कपट अपराकित हरिभजन का निष्कपट उपदेश देते थे, लेकिन अक्सर आदमी गुस्सा हो जाते थे। ये समझना जरूरी है कि सदगुरु कभी भी हमारा ऊपर हिंसा करना नहीं चाहते। सदगुरु हमारा ऊपर हमारा प्रेय बातें मतलब हमारा जो सुविधा का बात, हमारा जिस चीज़ों में खिंचावट है, वो सब टॉपिक्स उठाकर, कामिनी कांचन आदि उठा के मेरा साथ भजन का नाम पे, धर्म का नाम पे मेरा साथ हिंसा बिल्कुल नहीं करना चाहते हैं। सच्चा पूछो तो, सच पूछो तो हमारा दुख बद्ध दशा देखकर जिसका अंदर में जिसका हृदय पिघल जाता है, सच पूछो तो हमारा जो कष्ट जड़बद्ध अवस्था देखकर जिसका अंदर में एकदम ऐसा भाव पैदा हो जाता कि मानो कि हृदय पिघल गया, ये दर्दी सबसे मेरा ऊपर जो प्यार करने वाले परम बांधव गुरुपाद पद्म श्रीमद् भागवत जी महापुराण ऐसा किस्म का गुरु का चरण आश्रय करने के लिए उपदेश किया। हमारा जो कुछ भी है, मैं मेरा ये विचार छोड़कर ऐसा किस्म का गुरुचरण में शरणागत होना जरूरी है। जब तक ये नहीं कर पाए तब तक हरिभजन बोल के कुछ चीज है ही नहीं। हरिभजन कोई मजाक नहीं है, मजा मस्ती में हरिभजन कर लिया ऐसा कोई जो आजकल का हवा चल रहा है, कैसे समझाए आदमी को, समझने के लिए तैयार नहीं है लोग। जो भी है, पिछले दिन चर्चा किया था, जो जितना सारी ये जो बलम बलवताम अस्मि काम राग विवर्जितम धर्मा विरुद्ध भूतेषु काम अस्मि भरतर्षभ, भक्तिभुवन ठाकुर ने थोड़ी सी शब्द में बता दिया, मैं बलवान लोगों में काम राग विवर्जित जो बल है वो मैं हूं, आधर्म संबंध और शास्त्रों में जो अप्रूव है और जो काम है, भक्ति में ठग का ये विचार है, जैसा संतान उत्पत्ति आदि विवाहिता जीवन स्त्री संग रूप जो है वो जो विधि पूर्वक होनी चाहिए, जिसमें कोई दोष नहीं स्पर्श कर सकता, धर्म संपत्ति, ये मनु संहिता में गीता में ये तुम्हारा आपका गीता में सब जगह अप्रूव्ड है, ये अप्रूव है, घर गृहस्थी में ये अप्रूव है, इसका लिए कोई दोष नहीं है। ना करे तो मुश्किल, क्योंकि वो तो घर गृहस्थी में संसार धर्म जो है वही शास्त्रों का मुताबिक पालन करना चाहिए, और इसीलिए भगवान कह रहे हैं कि धर्म अविरुद्ध भूतेषु कामोऽस्मि भरतर्षभ, धर्म अविरुद्ध जो काम है, धर्म अर्थात धर्म का अप्रूवल है जिसमें, इसमें कोई दोष नहीं, ये जो काम है मैं हूं, भगवान स्वयं बताए, जे चोई वो सत्य का भावा राजसा तमसाश्च जे मत एवेति तानो विधि न तु अहम तेसु ते मई। जितना सारे सात्विक राजसिक और तामसिक भाव समूह ये जो है ये हमारा प्रकृति का गुण कार्य बोलिया, ये हमारा प्रकृति का गुण कार्य है, प्रकृति का जो स्वभाव है गुण कार्य है ये है, मैं इस समय का ये सब प्रकृति का गुणों का जो सत्र जो तम जो थ्री मोड्स ऑफ नेचर इसका अधीन मैं नहीं हूं,
लेकिन ये सब जो गुणावली है, प्रकृति का गुणावली अर्थात प्रकृति जो है कुछ भी है, ये मेरा अधीन है। मैं इन तीन गुणों का अधीन में नहीं हूं, लेकिन ये सब त्रिगुण जो है सब मेरा अधीन है। सात्विक भावों के द्वारा सम दम ज्ञान वैराग्य आदि का उद्भावन, राजस भाव के द्वारा हर्ष दर्प लोभ आदि, और तमस भाव के द्वारा शोक मोह निद्रा आलस्य, ये सब बद्ध जीवों के घेर लेता है। बद्ध जीवों के सब सारे घेर लेता है, मानो कि जाने का कोई रास्ता ही है नहीं, सारे रास्ता बंद कर दिया, ऐसा प्रभाव है प्रकृति का गुणों का। ऐसा स्थिति में बद्ध जीवों का हालत जो है बड़ा पैथेटिक है। इसी अवस्था में बद्ध जीवों का जो हालत है बहुत पैथेटिक है। बद्ध जीवों का हालत देखकर ऊपर ऊपर स्वर्ग का जो भूर भुव स्व महायन तप सत्य ये सब जो है, ये लोग बड़ा दुखी हो जाते हैं। देखिए सामान्य तुच्छ काम के लिए, सामान्य तुच्छ काम के लिए अपना जीवन जिंदगी को गंवा रहे, ऐसा करके वो लोग दुखी हो जाते। कभी कभी बेस बना के इन गाइस छत छुप छुपा के आके दर्शन भी बातें करते, जैसे चित्रकेतु राजा का सामने अंगिरा ऋषि आए, बाद में नारद और अंगिरा ऋषि आए, ये सब लोग डोलते रहते हैं, भगवान का निजी जन डोलते रहते हैं। कभी साधु संग, ये भगवान का निजी जन जो कभी साधु संग रूप पकड़कर एकदम हर वक्त डोलते रहते हैं कि कहाँ बद्ध जीवों का थोड़ा उपकार किया जाए इस विषय लेके। जब भी ये प्रकृति जो है भगवान से ही आया है, ये जो प्रकृति का माया है ये भी भगवान, मम माया दुरत्व है, बाद में बताएंगे। लेकिन ये प्रश्न आता है, अगर भगवान को जानकारी है कि माया इतना कष्ट देने वाली है तो ये माया को लाने का क्या दरकार था, ये प्रश्न आता है। इसका उत्तर ये है, बद्ध जीव किसी भी हालत से मानने के लिए तैयार नहीं है, इसीलिए इसको ट्रीटमेंट करते करते प्रकृति त्रिगुण के द्वारा, जैसे मैया बच्चा को पीटती है कभी, लेकिन पीटना इच्छा है उसको संशोधन करके गोदी में लेना। पिटाई करना तो अगर इच्छा है तो ये तो दुश्मन है। जैसे कि उदाहरण शिला भारती महाराज जी बताए थे, कभी भारती महाराज जी बोलपुर स्टेशन से उतरे हरिकथा के लिए किसी जगह सभा, इसी सभा में जा रहा था और बीच में रिस्का करके जाते जाते एक जगह देखा, एक बच्चा को, एक मासूम बच्चा को पीट रहा है किसी आदमी ने। महाराज जी से रहा नहीं गया, महाराज जी रिस्का एकदम ठहरा कर और नीचे आए और चिल्लाना शुरू किया, क्यों मर रहे हैं उसको, ऐसा एक सन्यासी है और ये रिस्का से उतर कर ऐसा चिल्ला रहे, क्यों मर रहे हो उसको ऐसे। तो ये आदमी जो है ये विनम्र भाव लेकर महाराज जी को प्रणाम किए और महाराज जी को बताना शुरू किए, महाराज जी मैं गरीब हूँ, ये जो चाय का दुकान है मेरा पैसा था सारे गया, कुछ नहीं है अभी, अब ये चाय का दुकान सहारा है। और सुबह से शाम तक ये काम करते हुए मैं पैसा कमाता हूँ, इसका पढ़ाई लिखाई के लिए खर्चा आदि उठाता हूँ, ये बच्चा क्या करता है, वो स्कूल को हम भेजा, वो स्कूल नहीं जाते, कहाँ कहाँ चले जाते हैं, स्कूल से शिकायत आते रहते हैं। तो महाराज जी को समझ में आया, अरे
सच्चा बात है। इसका जो पीटना है, इसका जो पीटना है इसमें भी प्रेम है। ये जो पिटाई कर रहा है बच्चा को, इसमें भी प्रेम है। ऐसे नहीं तो भगवान का अगर बद्ध जीवों में ऐसा प्रेम है तो बच्चा को शोधन करने के लिए पिटाई कर रहे पिता, तो क्या भगवान का ये अपराध कहाँ से हो गया? भगवान भी ये त्रिगुण के, भगवान का इच्छा ही नहीं किसी को पनिशमेंट दे, अपना अपना कर्म फल को भुगत रहा है। और त्रिगुण माया देवी का द्वारा बिछाया हुआ जाल है, नेटवर्क है, इसमें फंस के जीव कष्ट मिलता है। और ये कष्ट देना भगवान का कोई मकसद नहीं है। ये अपना अपना कर्मफल के अनुसार कष्ट मिलते हैं और अंतिम में भगवान शोधन करके अपना चरण में स्थान देने के लिए ऐसा ऐसा व्यवस्था किए हैं। जब भी भगवान का ये कहना है कि ये तीन गुण जो है मेरा अधीन है, मैं इसका अधीन नहीं हूँ, हर हालत में ये सच्चा है। ये प्रकृति का जो गुण है इसका अंदर में भगवान और भगवान का जो भक्त है ये फंसते नहीं है, तब तो इसका महिमा क्या है। भगवान अगर माया में फंस जाए और शुद्ध भक्त अगर माया में फंस जाए तो उसका महिमा क्या है? कुछ नहीं। इसीलिए श्रीमद् भागवत जी महापुराण में है, श्रीमद् भागवत जी महापुराण में पहला स्कंद जो है इसमें लिखा हुआ है, एतद् ईशनम इशस्य प्रकृतिस्थ ओपि तद्गुणैः न युज्यते। एतद् ईशनम इशस्य प्रकृतिस्थ ओपि तद्गुणैः न युज्यते। जब भी भगवान ये जगत में आविर्भाव लेके आते हैं, भगवान का आविर्भाव ये जगत में दिखाया जाता है, श्री रामचंद्र जी, भगवान गौरचंद्र, कृष्णचंद्र सारे, तो ये प्रकृति का अंदर है। ये पृथ्वी तो प्रकृति का देवी धाम है। ये जो देवी महेश धाम सुते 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 ते प्रभाव निशिया द्वितश्च झेनो, ये जो बताया ये देवी धाम है। देवी महेश धाम, ये देवी धाम महेश धाम, इसका ऊपर ऊपर भूर भूप स्व मह सौर मह जनो सत्य, ये सब धीरे धीरे जा रहे हैं। और भगवान कह रहे हैं कि देखो तमाम जगत ये माया के द्वारा मोहित है, छुटकारा मिलना बहुत मुश्किल। और यही भगवान का ईश्वरता है, ईशिता। एतद् ईशनम ईशस्य, ईशनम ईशस्य भगवान का ईशिता शक्ति, पावर, इन्फिनिटी शक्ति संपन्न भगवान का ये प्रभाव है, जो ये बाहरी दृष्टि में प्रकृति का अंदर पैदा हुआ इच्छा करके आविर्भाव ले, आविर्भाव भई ये जगत में, फिर भी प्रकृति स्तोपी प्रकृति का जो गुण है ये त्रिगुण का द्वारा कभी भी लिप्त तो नहीं होते। प्रकृति का कोई स्पर्श भी नहीं है भगवान में, ये संभव नहीं है। लेकिन बद्ध जीवों का हर हालत में समस्या है, बद्ध जीवों का हर हालत में समस्या है, कभी भी गिर सकता है, कभी भी बहुत ऊंचा तक चला गया। भगवान का भक्तों का परफेक्ट से कुछ सेवा नहीं की, भगवान का अविश्वास किया, चरण का नित्य सेवा का ठुकराया, तो इसका लिए कोई गारंटी है नहीं। ये तो कभी भी गिर सकता है, बद्ध जीवों का यही वीक पॉइंट है। लेकिन भगवान का जो सृष्टि रचाने के लिए जो तीन पुरुष अवतार है, कर्णनवसाई, गर्भदोगसाई और क्षीरदोगसाई महाविष्णु, ए महाविष्णु कर्णनवसाई, उससे आया है
गर्भद गोसाई खिरद गोसाई अनिरुद्ध विष्णु रूप से हर जीवों का अंदर में परमात्मा का रूप में भगवान बैठा हुआ है। चैतन्य चरितमृत बताया यद्यपि तीनेर माया लैया व्यवहार, यद्यपि ये तीन मतलब ये सृष्टि का जो हमारे में सहायता करने वाली जो करण अनुसाई गर्भद गोसाई तीनों खिरद गोसाई ये तीनों का यद्यपि ये तीनेर माया लैया व्यवहार, माया को लेके ही इसका तो व्यवहार है कैसे करे, तथापि तत्स्पर्श नहीं सब माया पार, तथापि ये माया का पार है, माया कभी भी इसको स्पर्श नहीं कर सकता, ऐसा करके व्याख्या की। और जो श्लोक देके शुरुआत किए हैं ये भी बड़ा अजीब सा श्लोक है, सुंदर श्लोक है ये, भागवत जी महापुराण के 11 नंबर अध्याय का श्लोक है, सुंदर। आद्यंत बंतो एवैषां लोकः कर्म विनिर्मिता, शुरू से अंतिम तक, जैसे एक श्लोक, जैसे श्लोक गीता में है याद है, जे ही संस्पर्शजा भोगा दुख्य जनयति आद्यंतवंत कंतियो नौतीशु रमते बुधा, जड़ जगत का जो सुख है क्षणिक, एंजॉयमेंट जरूर है, कोई अगर कहे कि एंजॉयमेंट नहीं है हो ही नहीं सकता, लेकिन वास्तव आनंद का छाया आनंद है, शैडो। जे ही संस्पर्शजा भोगा दुख्य जनयति आद्यंतवंत कंतियो नौतीशु रमते बुधा, आदि एवं अंत शुरू और शेष है, और भगवान का साथ जो आनंद है ये अनंत आनंदमय भगवान, ये आनंद है जो है ये नित्यानंद, इसमें कोई घाटा नहीं होने वाला। भगवान का साथ सेवा, भगवान का सेवा करे, भगवान साथ रहे, सब कुछ करे तो नित्यानंद हो, जो नित्य आनंद ऐसा है। और आद्यंत बनते वैशाम लोग कहा कर्मो विनिर्मिता, सुखदेव गोस्वामी कह रहे हैं कि आदि अंत बनते वैशाम लोग कहा एवो ऐशाम लोग कहा आद्यंत बनतो आदि अंत बनतो एवैशाम एवो ऐशाम लोग कहा, ये जो लोग दिख रहा है चारों ओर, जो हमारा जन समाज जनता दिख रहा है, इसका बारे में बताया गया ये आदि अंत बंत, इसका शुरू भी है शेष भी है, इसका आनंद का इसका दुख का सब कुछ। आद्यंत बंत कंतियो नौ तेसु रमते बुधा, जैसे गीता में बताया, यहाँ भी भगवान कह रहे हैं कि सुखदेव कुछ कह रहे हैं, भगवान अर्जुन को कह रहे हैं आद्यंत बंतो, भगवान अर्जुन को कह रहे हैं कि 11 स्कंद में आद्यंत बंतो एवैषाम लोकः कर्मो विनिर्मिता, ये कर्म विनिर्मिता है, ये रग रग में नास नास में इसका कर्म और कर्म फल बैठा हुआ है, ये छोड़ के इसका अलावा कोई सोच भी नहीं सकता, इसके अलावा कुछ सोच भी नहीं सकता, इसका स्वभाव ऐसा गंदगी, ये सिर्फ यही समझता है। और दुखो दरका तमो निष्ठा खुद्रा मंदा सुचार पिता, ये बड़ा भारी दुखी होते हैं, दुखो दरका, ये जो आनंद है जो सुख है ये दुख दुखो देने वाले, दुखो दर का स्तमो निष्ठा और खुद्रा मंदा सुचारिता, ये मंदा है तमगुनी है और इसमें आनंद तो है ही नहीं कुछ नहीं, सुचारिता और मैं अर्पित आत्मना, हाँ जो मुझ में मेरा
चरण में शरणागत हुआ है इसका बारे में मज्जार्पितात्मनः, जो मेरा चरण में शरणापत्ति स्वीकार किया है लिया है, सभ्यो निरपेक्ष सर्वतः, ये तो निरपेक्ष हो जाएगा। जो हमारा चरण में शरणागत हुआ है भक्ति बोल के जिस समझा है वो तो निरपेक्ष हालत में निरपेक्ष है। मज्जार्पितात्मनः सभ्यो निरपेक्ष सर्वतः, ये चारों निरपेक्ष जो सर्वतो जो है, मज्जार्पित आत्मना मेरे मुझ में समर्पित आत्मा, मज्जार्पित आत्मना सभ्यो निरपेक्ष सर्वतो, जो निरपेक्ष है सर्वत रूप से, मयात्मनम सुखम जत्वत कुतोह सात विषयात्मन, ये लोग जो मेरा चरण में शरणार्थी स्वीकार किया है, मयात्मना सुखम मेरा साथ संबंध जोड़ने का कारण, मेरा साथ रहने का कारण, इसका अंदर में आनंद ही आनंद, मय्यार्पित सुखम मेरा उपस्थिति के कारण, मया है ना, मैं जो सामने में हूं, आमने सामने हूं, मयात्मनम सुखम जत तत् कुतः सत् विश्वात्मन, जो विषय में सुख मिलता है उसका साथ इसका बराबरी कैसे हो सकता। मयात्मना सुखम, मेरा चरण में सम्यक रूपे जिसका शरणागति हुआ है, मेरे को अवलंबन सपोर्ट लेकर जो जी रहा है, मयात्मना सुखम मेरा ही चिंतन करते रहते सब कुछ करते रहते हैं, मयात्मना सुखम मत संबंधित जो सुख है, यत्वत ऐसा मापिक का सुख कहाँ मिलेगा। तो कुतोह सत विश्वात्मनम, अगर विषय व्यक्ति विषय के द्वारा ही आनंद को हासिल करने का प्रयत्न करे ये तो बेकार ही बेकार है, ये संभव है ही नहीं, किसी भी हालत से संभव नहीं। अगले श्लोक में भगवान अर्जुन को कह रहे हैं, त्रिभीर गुणमयर भावै रेभि सर्वमिदं जगत् मोहितं नाभि जानाति मामेभ्य परम भयम्। हमारा जो भगवान भक्तिमय ठाकुर कह रहे हैं, भक्तिमय ठाकुर का विचार कह रहा हूं मैं, भक्तिमय ठाकुर अभी कह रहे हैं, जो हमारा जो अपराशक्ति अपरा प्रकृति, हमारा जो अपरा प्रकृति का जो सतो रजो तमो, ये जो तीन गुण हैं, ये तीन गुण का प्रभाव के द्वारा, इन्फ्लुएंस के द्वारा, ये तीन गुण के प्रभाव के द्वारा तमाम जगत महित होके पड़ा हुआ है। ये तीन गुणों के द्वारा, तीन गुणों का प्रभाव से तमाम जगत जो है मोहित होके पड़ा हुआ है, इसीलिए ये लोग मेरे को जान नहीं पाते। ये लोग हमारा जो स्वतंत्र अव्यय कृष्ण स्वरूप जो मैं हूं, मेरे को जान नहीं पाते। ये लोग पर्दा का पीछे मैं मेरे को अपने को छुपा के रखता हूं। जैसे नारद जन्म में हमने बताया, भगवान को अगर दर्शन देने का इच्छा ही नहीं है तो पल भर के लिए क्यों दर्शन दिया। नारद जी महाराज का जो दासी पुत्र मिला अगले पहले जन्म में, इस समय लिखा हुआ है कि एक पल भर के लिए जैसे विद्युत चौंकते रहते हैं आसमान में, जो लाइटनिंग है ऐसा मापिक
एक पल भर के लिए भगवान दर्शन गोचर भई। और बाद में जब रोना शुरू कर दिया, मरने का अवस्था हो गया, भगवान कहते गो इसी जन्म में और तुमको दर्शन नहीं मिलेगी, दर्शन नहीं मिलेगी। क्यों? बोले इसी जन्म में तुम्हारा दर्शन करने का योग्यता है नहीं। और इसमें युक्ति भी है, युक्ति दिया है, जो देखो ये जो अभिपक्क कसायानाम दुर्दर्श अहम जोगिनाम, जो अभिपक्क कसाय है जिसका कसाय का पाक नहीं भई, अर्थात प्रकृति का जो प्रभाव है, सतर जतुन रोहितुन की जो प्रभाव है, इसका भाव चला जब तक ना जाए तब तक मेरा दर्शन करने का सौभाग्य बनता नहीं, तब तक मेरा सौभाग्य, मेरा दर्शन करने का सौभाग्य होता ही नहीं। अभिपक्क कसायानाम दुर्दर्श हम जोगिनाम, दुर्दर्श माने मेरा दर्शन करना इन लोगों के लिए संभव नहीं। अभिपक्क कसाय, अभिपक्क कसाय मतलब इसका जो काम क्रोध लोभ मोह मधुमास्य सारे है, ये जो अनर्थ का पाक नहीं हुआ, तत् सद्गुरु का सेवा के द्वारा ये सब हुआ नहीं। कुजोगी नाम, कुजोगी मौला, कुजोगी मतलब जो शास्त्रों का विचार का अनुसार भजन नहीं करते, ये भी कुजोगी कहा जाता है। कुजोगी वैभव प्रभुपाद जी ने लिखा है, कुजोगी वैभव दुष्ट मौन तुम्हें कि शेर वैष्णव, इसमें लिखा हुआ है कुजोगी वैभव। सुजोगी मतलब मत जो शास्त्रों का विचार का अनुकूल है। तो त्रिभीर गुणमयेर भावै रेभि सर्वमिदं ततम महितम नाभि जानाति माम एभ्य परमाभ्यम, मैं मेरा जो परम अव्यय स्वरूप, स्वतंत्र अव्यय स्वरूप, कृष्ण स्वरूप हमको जानना संभव नहीं है, ये लोग जान नहीं पाते, असंभव। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं दैवी झेसा गुणमयी मोह माया दुरत्तया ममेव जो प्रपद्यन्ते माया में तम तरन्ति ते, अप्राकृत वस्तु नहि प्राकृत गोचर, वेद पुराणे ते यही कहे निरंतर, चैतन्य चैतन्य चरितामृत मध्यखंड नौवा अध्याय में 159 श्लोक में ये 995 श्लोक, जो अप्राकृत वस्तु, भगवान अप्राकृत वस्तु है, प्राकृत अवस्था में दर्शन करना संभव नहीं। जब नारद जी रोना शुरू कर दिए उसका बाद इतना दुख देखकर आकाशवाणी भाई इसी जन्म में तुम्हारा दर्शन करने का कोई सौभाग्य है, जब भी दर्शन दिया पल भर के लिए इसलिए तुमको लुभाने के लिए, तुम अट्रैक्शन फील करें हमारा और आओ हमको जानने के लिए प्रयास विचेष्टा करोगे, इसीलिए मैंने एक पल भर के लिए दर्शन, फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड, अभी भी तुम्हारा कसाई जो है सब भरपूर है, अनर्थ है, सब कुछ है, अभी अपेक्षा करते रहो, समय पर वक्त पर सब क्लियर हो जाए तो हो जाएगा। दैवी झेसा गुणमयी मोह माया दुरत्तया ममी विजय प्रपद्यन्ते माया मितम तरंजिति, भगवान कह रहे हैं कि जो माया है ये मेरा ही शक्ति है, ये हमारी शक्ति है, माया जो है बहिरंगा शक्ति ये भी मेरा है, और दुर्बल जीवों का लिए ये असंभव है इसको पार करना, इसका बद्ध जीवों के लिए दुरत्तया ये पार करके चले जाना असंभव है।
विद्या विद्ये भवान सत्यम सताम त्वम विषयामृते। प्रहलाद महाराज, भक्तराज प्रहलाद महाराज विष्णु का स्तव लेकर ये सब बताए। विद्या विद्य भवान विद्या विद्ये भवान सत्यम असत्यम त्वम विषामृते। तुम ही विद्या हो, तुम ही अविद्या हो, तुम सत्य तुम असत्य सब कुछ, तुम बीज तुम अमृत सब कुछ तुम ही हो। इसमें कोई संदेह नहीं है। ऐसा करके भक्तिवन ठाकुर जी ने बताए ये माया मेरा ही है, अतः बद्ध जीव के लिए ये स्वाभाविक रूप से दुरतया था दुरतिक्रमणिया और तो फिर कभी नहीं जाना जाएगा क्या? ना, ये लोग हमारा भगवत स्वरूप है, जो लोग हमारा भगवत स्वरूप में है प्रपत्ति स्वीकार करे, ये लोग माया का समंदर पार कर सकते। अर्थात कर्म ज्ञान द्वारा बा अन्य देवों के चरण में प्रपत्ति स्वीकार के द्वारा माया जय करना संभव नहीं। ममेबो ये जो मम एबो, यह जो ममेबो एकमात्र भी हमारा चरण में ही, ये नहीं बताया कि हमारा निर्विशेष ब्रह्म स्वरूप में शरणागत हो जाओ। अरे ब्रह्म स्वरूप में कैसे शरणागत हो, ब्रह्म स्वरूप में कुछ दिखाई नहीं पड़ता तो शरणागत काहे का है? हम तो ये विचार करते हैं कि मायावती संप्रदाय शरणागति बोल के है ही नहीं, सो अपना अपना ताकत के ऊपर बल भरोसा लेके आगे बढ़ते हैं और बीच में डूब जाते हैं। ब्रह्म का शरण में क्या, ब्रह्म तो निर्विशेष है, अब ब्रह्म का शरण में कैसे शरणागत हो, ये कैसे है, दिखाई नहीं पड़ता। जिसका पर्सनैलिटी का कोई ठीक नहीं है, जिसके इटर्नल फ्यूचर का ही कोई ठिकाना नहीं है, कैसे संभव है उसके चरण में शरणागत। अरे सामने गुरु वैष्णव को देख के, धाम देख के, मंदिर देख के, इतना भजन का पद्धति हरिकथा सुन के फिर भी मन नहीं लगते तो कैसे संभव है, और निर्विशेष स्वरूप में कैसे मन लगे तो और भी कठिन है, और भी कठिन है ना। इसीलिए गीता में भगवान बताएं, देखो निर्विशेष स्वरूप में ये हमारा समय, निर्विशेष स्वरूप में जो तुम ये भजन करने का कोशिश कर रहे हो, इन मेरा निर्विशेष स्वरूप में मन लगाना बहुत कठिन है, ये संभव नहीं है। ममेबो हमारा ये स्वरूप में प्रपत्ति स्वीकार करने से, मेरा ये जो स्वरूप है ये स्वरूप में प्रपत्ति स्वीकार करने से माया देवी और सताएगी नहीं। ये माया मेरा ही शक्ति है, इसको पार करना किसी का संभव। कई बड़ा बड़ा ऋषि मणि को भी किसी का हिम्मत नहीं है, किसी ने अगर कह दिया कि माया को हम पार कर लिया तो इससे बढ़कर मूर्ख कोई नहीं है। अनंत माया, अनंत भगवान, अनंत भगवान का चित विभूति, अनंत चित शक्ति सर्वशक्ति, यार ये तो बहिरंगा शक्ति, ये भी अनंत है, इसको पार करना किसी के लिए संभव नहीं। आगे चलकर मतलब इसलिए कह रहे हैं कि दैवी झेसा, दैवी ही ऐसा, दैवी ही ऐसा गुणमी मम माया दुरत्वया ममेव ये प्रपद्यन्ते मायामेतम तरंत थे। जे लोग मेरा
ये सर्व में शरणागत हो जाता तत् भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण का विष्णु है, सब कुछ है भगवान का, विष्णु तत्व का सारे देवता लोग है। तो मेरा स्वरूप में जो शरणागत, विष्णु स्वरूप में जो शरणागत हो जाता है, इसका लिए ही संभव है। बाकी इसलिए ममेव जे प्रपद्यन्ते, मेरा चरण में ही जो प्रपत्ति स्वीकार करे, एतम माया ते तरंती, माया में एतम तरंती थे, अव्यक्त ही गतिर दुःखम देहवद भीर अभाव पते। गीता में भगवान बताएं अव्यक्त ही गतिर दुःखम, अव्यक्त स्वरूप का करने जाओ कुछ भजन, ये शब्द तो लगाया नहीं जाएगा, क्योंकि भजन मतलब सेवा। मेरा अव्यक्त स्वरूप का चिंतन करो, कुछ भी करो, अव्यक्त ही गतिर दुःखम देहवद भीर अभाव पते। देहोधारी जीव के लिए इसका कंसेप्शन फिनाइट है, चिंतन फिनाइट है, सब कुछ इस अवस्था में है। अव्यक्त रूप का भजन, अव्यक्त रूप का भजन करने का प्रयास करे, ये सबसे बड़ा दुखदायक है। अव्यक्त ही गतिर दुःखम देहोवद भी रवापति, ये दुख ही दुख मिलते रहते हैं, कुछ नहीं है समाधान, कुछ नहीं है। इसमें एक विशेष बात है, भगवान जो ऐसे बता दिया ममेव जे प्रपद्यन्ते मायामेत तरन्ति ते, अर्थात कोई मेरा चरण में शरणापत्ति स्वीकार करे तो उसका लिए ये माया पार करना असंभव नहीं, माया इतम तरन्ति ते। लेकिन हम लोगों को जानकारी है शास्त्र से, भगवान का चरण में डायरेक्ट शरणागति होने का कोई रास्ता नहीं, भगवान का चरण में शरणागति हो, शरणागति स्वीकार करने का कोई रास्ता है नहीं। भगवान का चरण में शरणागति का मतलब भक्तों का चरण में शरणागति, और इसमें बहुत सारे विचार भी आता है, भगवान भक्तवत्सल है, भगवान सर्वनियंत्रा है, और भागवत जी महापुराण कई जगह है, सब श्लोक भी है, ये भक्तों का कृपा के द्वारा ही मैं प्रसन्न होता हूं, बहुत सारे जगह ऐसा लिखा है। अहम भक्त पराधीना ही अस्वतंत्र इव दिजो, ऐसा बहुत श्लोक है जिसके द्वारा प्रमाणित होता है भगवान सर्वशक्तिमान अनंत ब्रह्मांड नायक भक्तवत्सल भगवान, ये भक्तवत्सल रूप भगवान का जो भक्तवात्सल्य जो है, ये सबसे ऊपर उपमर्दक, संस्कृत में बोला जाता है उपमर्दक, भगवान का अनंत गुण, भगवान गुण का खजाना है। फिर भी भगवान का ये जो गुण है, ये जो भक्तवात्सल्य, ये सबसे उपमर्दक माने सब कोई को पीछे फेंक कर ऊपर रहता है, सबसे ऊपर। इसलिए अहम भक्त पराधीन इत्यादि ये जो श्लोक है, मदन्नते नायनंति नाहम तेभ्यो मनागुपी, ये सब जो श्लोक है, इसका माने ये है कि भगवान का चरण में शरणापत्ति स्वीकार करने का मतलब ही है, ये है कि भक्तों का चरण में शरणापत्ति स्वीकार करे, क्योंकि डायरेक्टली भगवान का चरण में जाने का कोई रास्ता है नहीं। जो हमारा भक्त का चरण में शरणागत होता है, ये भगवान का जो माया का जो समुन्दर है, इसको पार करके चले जाए, उसका लिए कोई दोष नहीं। ऐसा करके और विष्णु शक्ति का बारे में चंडी, चंडी जो है दुर्गा देवी के जो चंडी का आवाहन है, इसमें भी जा देवी सर्वभूतेषु विष्णु माही विष्णु मायेति शब्दिता, जा देवी सर्वभूतेषु, जो देवी, जा मतलब जो देवी स्त्रीलिंग, जा देवी सर्वभूतेषु, सर्वभूतों का अंदर में विष्णु मायेति शब्दिता,
ये विष्णु माया बोल के ही बोला जाता है। और भगवान विष्णु छोड़कर, भगवान विष्णु छोड़कर किसी का हिम्मत नहीं कि मुक्ति प्रदान करे। मामेव जो प्रपद्यन्ते मायामिदं तरन्ति, माया पार करके जाता है। इसमें माया पार करना मतलब प्रकृति का बाहर जाना, ये भी बेसिक विचार है, ये भी मुक्ति, मुक्ति शब्दों का ये भी है, प्रकृति का पार हो जाना, प्रकृति का अपचय करना जो भी है। मुक्ति का जो अधिकार है, मुक्ति का अधिकार एकमात्र विष्णु का, विष्णु ही मुक्ति दे सकता है। मुक्तिदाता विष्णु रेव न संशयो, मुक्तिदाता विष्णु रेव न संशयो, मुक्ति मुक्तिदाता एकमात्र विष्णु छोड़कर कोई नहीं है, जान करके रखना। एकमात्र भगवान विष्णु छोड़कर, जब भी लिखा हुआ है शास्त्र में, क्योंकि राजस तमस, राजक तमसिक और तमसिक राजसिक सात्विक पुराण है, और सात्विक पुराण में विष्णु को दिखाया गया परमेश्वर, राजसिक पुराण, राजसिक पुराण में ब्रह्मा, तामसिक पुराण में शंकर, ऐसा करके विचार बताया गया। फिर भी ये जो है दैवी जैसा गुण में मा दुरत्ता मामे वे ये प्रपद्यन्त मैं तम तरन्ति ते, किसी को हिम्मत नहीं ये इसको पार करके चले जाए। श्रीमद् भागवत जी महापुराण में देवता लोग भी ऐसा प्रार्थना कर रहे, भगवान कैसे तुम्हारा चरण में पहुंचे, कैसे हम माया को पार करें, किसी का हिम्मत नहीं। समाश्रिता जे पद पल्लव प्लवम महत्पदम पुण्यो जसो मुरारे भवाम्बुधीर वत्स पदम परम पदम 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 यद विपदम विपदम नतीशाम। तात्पर्य ये है, यो सब व्यक्ति पवित्र कीर्ति विशिष्ट भगवान श्री कृष्ण का शिव ब्रह्मादि महत्व दिगेर आश्रयभूत पाद पद्मो तरणी आश्रय करके पार होने का आशा रखता है, इसका मतलब यह है, तात्पर्य ये है, ये सब व्यक्ति पवित्र कीर्ति विशिष्ट भगवान श्री कृष्ण का शिव ब्रह्मादि महत महत व्यक्ति अर्थात देखिये आश्रयभूत पाद पद्म अर्थात ब्रह्मा शंकर जिसका चरण का आश्रय लिया भगवान का, वो चरण का आश्रय लेने के लिए जो व्यवस्था करता है, महत दिगर आश्रयभूतो जो पाद पद्म तरणी इसको किस्ती समझकर भगवान का चरण को अपनाता है, ये लोग का सामने ये भव समुद्र जे गोस्पाद तुल्य, गोस्पाद मतलब गो माता का जो खूर के द्वारा जितना गड्ढा बनता है उसमें जितना पानी अटेगा उतना क्षुद्र है। ब्रह्मा शंकर आदि आश्रय भूत हो, ब्रह्मा शंकर आदि जिसका आश्रय लेके त्राही त्राही प्रभु बचाओ ऐसा करके चिल्ला रहे, ऐसा चरण का तरणीय आश्रय कोई अगर करे, इसके लिए भव समुद्र तो गोस्पत तुल्य मतलब बहुत तुच्छ चीज है, इतना छोटा मोटा चीज है। सीधा साई बात जी ने बताया, यद्यपि मेरा माया को पार करना संभव नहीं है, मेरा माया को पार करना, मेरा माया से उत्तीर्ण होना अतीव दुष्कर, तथापि हमारा चरण में जो प्रपन्न प्रपत्ति स्वीकार करता है
अव्याभिचारिणी अनन्या भक्ति योग के द्वारा जो भजन करते रहते हैं, ये लोग का सामने माया पार करना कोई विशेष बात नहीं है। ये लोग माया दुस्तरा होने से भी ये पार कर देता है। माया पार करने का मतलब भगवत तत्व को जानना। माया पार करने का मतलब क्या है? माया पार करने का तात्पर्य ये है कि भगवान कौन, भगवान क्या है, भगवान का तत्व जानना। माया कैसा चीज है, जैसे किसी आदमी को अगर भूत पकड़े, वो समझ जाए कि मेरे को भूत पकड़ा है, कि भूत रह नहीं सकता। अगर किसी को भूत पकड़ना चाहे, वो समझ लिया कि मैं हवा लगा कोई भूत पकड़ना चाहे, तो पकड़ नहीं पाएगा। अगर उसको समझ में आ गया कि भूत पकड़ लिया, पकड़ने जा रहा है, ऐसे तो चैतन्य चैतन्य में तुम्हें लिखा हुआ है, पिशाची पाइले यथा मोती छन्न है। ऐसे पिशाची जब जोर जबरदस्ती पूरा घुस जाए, तब तो चेतना को एकदम बस में लाके अपना कामों में लगाता है भूत प्रेत। जब भूत प्रेत पकड़ लेता है पूरा पूरी, तब तो कुछ करने का नहीं। लेकिन भूत पकड़ने जाए तो अगर समझ में आए कि भूत पकड़ लेने जा रहा है, इस समय पे क्या है, भूत पकड़ नहीं पाता है। माया क्या चीज है ये अगर कोई समझ ले, तो उसको माया कैसे पकड़े। माया क्या चीज है, भगवत तत्व विज्ञान को अगर जान ले, माया क्या चीज है अगर समझ ले, तो इसको माया स्पर्श करना संभव नहीं। इसीलिए ऐसा बताया, भगवत तत्व विज्ञान ये माया को पार करने का मतलब ये भगवत तत्व विज्ञान को जानना। क्योंकि बाकी आदमी कैसे पार करे, बिना भगवत तत्व विज्ञान का अनुभूति, बिना भगवत तत्व विज्ञान का अनुभूति कोई माया पार करके गया कैसे, सब संभव नहीं है। चैतन्य चैतामित में मध्य खंड में लिखा हुआ है, कृष्ण बहिर्मुखता दोष माया होते हैं। ये माया के कारण कृष्ण बहिर्मुखता दोष जो पकड़ता है, माया बड़ा अट्रैक्टिव है, डिजलिंग। माया बड़ा प्रभावशालिनी, तो कृष्ण बहिर्मुखता जो दोष है ये माया से ही होता है। कृष्णन मुखी भक्ति होते माया मुक्ति है, यही तो बताया। तत्व विज्ञान पकड़ पाए, कृष्णन मुखी व्यक्ति होते, कृष्णन मुखी व्यक्ति अगर हो गया, कृष्णन मुखी भक्ति, कृष्ण उन्मुखी भक्ति होते माया मुक्ति है। कृष्णन मुखी भक्ति अर्थात कृष्ण को सेवा करने के लिए तैयार हो गया, तो माया अपने आप हट जाएगा। ऐसा करके विस्तृत व्याख्या किए विश्वनाथ चकोतिपाद, बलदेव विद्याभूषण, भक्तिमोद ठाकुर, श्रीधर स्वामीपाद, सारे व्याख्या किए। इसका बात कह रहे हैं कि ये जो चार किस्म का आदमी है भजन करने वाले, इसका बारे में हम चर्चा बाद में करेंगे। अभी ये अगले श्लोक में लिखा हुआ है, भगवान कह रहे हैं कि नौ माम दुष्कृतिनो मूरा प्रपद्यन्ते नराधमा मया परितज्ञान असुरम भावम आश्रिता। दुष्कृति संपन्न व्यक्तिगण सुकृति और दुष्कृति। सुकृति मतलब इसका पूर्व का संस्कार अच्छा है, सुकृति संपन्न व्यक्ति। सुकृति भी दो किस्म का है, एक है भक्तिन्मुखी सुकृति, एक है भक्तिन्मुखी सुकृति, भोगन्मुखी सुकृति। तो ये जो दुष्कृति संपन्न व्यक्तिगण, ये मूढ़ है, नराधम माया के द्वारा अपहृत ज्ञान, असुर स्वभाव, मतलब चारों किस्म का हो रहा है इधर विचार।
चारों किस्म का ये विचार हो रहा है, ये चारों किस्म का व्यक्ति मेरा भजन नहीं करते। नौ माम दुष्कृतिनो मूढ़ा प्रपद्दन्ते नराधमा, ते नराधमा, ये जो नराधम व्यक्तिगण जो है ये मेरा चरण में कभी भी प्रपत्ति शिखर नहीं करते। ये अपना बलो भरोसा पर बलो भरोसा रखते हैं, शरणागति नहीं है, भक्ति नहीं है, बिल्कुल इसका अंदर में कुछ नहीं है। तो इसीलिए बोला नौ मान दुष्कृतनो मूढ़ा प्रपद्दन्ते नराधमा, ये नराधमगण माया प्रतिज्ञा असुरम भावम आश्रिता। चार किस्म का व्याख्या किया, एक मूढ़ है, दूसरा है नराधम है, और माया द्वारा अपरित ज्ञान है, एवं असुर भावपन्न। ऐसा चार कैटेगरी का जो बताया गया, ये लोग कभी भी मेरा चरण में आश्रय लेते नहीं, हमको आश्रय नहीं करते, हमारा शरणागत में शरणागत नहीं होते, हमारा शरण में नहीं आते। दुष्कृत संपन्न व्यक्ति जो है ये मेरा भगवत स्वरूप में प्रतिपत्ति स्वीकार नहीं करते हैं। ये लोगों का चार किस्म का भाग है, एक है मूढ़ है, मूरख मूढ़, दूसरा है नराधम, तीसरा है माया के द्वारा अपहृत ज्ञान, और चौथा नंबर है असुर भावाश्रित। ये चार किस्म का, ये चार किस्म का जो भेद है ये भी समझना चाहिए। नितांत एक्सट्रीमली जो विषयविष्ट है, एकदम विषय विषय है, किसी ओ किसी चीज का नजर नहीं है, बिल्कुल विषय चारों ओर हर वक्त, माने एक्सट्रीम विषय जो है, नितांत विषय विशिष्ट व्यक्ति है, और कर्म जरमती कर्मी है, इतना कर्म को पर इसका भरोसा है, मैं कर लेंगे, मैं देख लेंगे, मैं सुविधा कर लेंगे अपना, ये सारे असुर कर्म जरमती नाजादी नाजानी भक्ति कर्म जरमती, कीर्तन में भी भगवान भक्ति में ठाकुर जी ने लिखे हैं, कर्म जरमती व्यक्तिगण, कर्म छोड़ के इस दुनिया का बाहर, ये मेटेरियल जगत का बाहर कुछ है बोल के इसको महसूस है ही नहीं, कुछ अनुभव नहीं है, हर वक्त विषय विशिष्ट हो, विषय जो के कुछ है ही नहीं, इसका जो सांस जो चलता है ना ये भी जहरीली है श्वास, कालियानाग जैसा, कालियानाग जहां कालीनाग जैसे कालिया ह्रद में है, इसका श्वास प्रश्वास के द्वारा पक्षी पशु पंक्षी जो है और पेड़ पौधा सारे जल के खाक हो जाता, नितांत हो एक्सट्रीमली विषय विशिष्ट हो, और कर्म जरमती कर्म छोड़ के कोई जानता ही नहीं, विषय छोड़ के उसका भावना ही नहीं, तो क्या करे। ये लोगों को विश्वनाथ चक्रवर्ती मूढ़ो बताएगा, बलदेव विद्याभूषण भी मूढ़ो बताया, मूढ़ो में मूर्ख, इसका बाहर कुछ जगत है, ये जड़ शरीर जड़ मुकान वाड़ी सबका बाहर कुछ है, इसका अनुभव ही नहीं, मजे में है। ये लोगों में चैतन्य वस्तु का कोई अनुभव ही नहीं है, ये लोगों में चैतन्य अपना अंदर में जो चैतन्य वस्तु है इसका भी अनुभव नहीं, ये लोग चैतन्य वस्तु का अनुभव नहीं कर पाते, और ये लोग जड़ विज्ञान आदि अपना सुख स्वच्छंद समृद्धि के लिए उछल पड़ते हैं हर वक्त, इसका विश्वास इसी में, हर वक्त इसी में विश्वास लगे रहते हैं, जड़ विज्ञान आदि इसका जो समृद्धि है इसी में कृत संकल्प, अरे इसी में कर लेंगे हम, और
पखंडी ये जो शब्द है, पखंडी पसंड ये है, यह नराधम बताया। पसंडी शब्दों का विश्वनाथ चतुर्वेदी, यहां तो पसंडी शब्दों के यूज नहीं है, नराधम बताया गया, लेकिन पसंडी शब्दों का विश्वनाथ चतुर्वेदी ने व्याख्या की। पसंडी शब्दों का अर्थ ये है कि पहले कुछ दिन भक्ति का थोड़ा बहुत हल्का फुल्का प्रयास प्रचेष्टा किया, उसका बाद अपना जो स्वार्थ है इसमें ठेस आया, धक्का लगा, कुछ नहीं रखा इसमें, बोल के अविश्वासी हो गया, ये पाखंडी है। ये नराधम ये जो शब्द है, नराधम शब्द के द्वारा मानवगण का हृदगत उच्च भाव रहित निरीश्वर नैतिक कल्पित ईश्वरवादी पंडित माने फलो क्या बताए। इन नराधम शब्दों का व्याख्या किया है भक्तिविनोद ठाकुर विश्वनाथ चतुर्वेदी का अनुवत में। पखंडी शब्दों का अर्थ है पहले कुछ दिन भक्ति का लगा था, उसका बाद सारे अविश्वास हो गया, और उसका बाद ऐसा उसका अविश्वास आया, अपराध किया, गिरते गिरते एकदम पखंडी बन गया। जैसे एक उदाहरण दे, काला पहाड़, काला पहाड़ का नाम आप सुने होंगे। काला पहाड़ जगन्नाथ मंदिर में तोड़ने के लिए गए मुसलमान बादशाह का सहायता लेकर। ये काला पहाड़ ब्राह्मण का लड़का था, पहले भक्ति भी की थोड़ा बहुत, बहुत सारे कुछ की, उसके बाद किसी कारण पर्सनल अपना जो विश्वास है उसमें धक्का लगा, क्योंकि ये लोग चाहता है कि जो मैं कहूं भगवान मेरे को ये जूस दे दे, पालन करे, अगर ना करे तो भगवान कहां का भगवान है, ऐसा भी। तो काला पहाड़ का जो उदाहरण है ये पक्का उदाहरण है, पहले थोड़ा दिन भक्ति की, उसके बाद अविश्वास आया, क्योंकि भगवान का पास ये आशा रखता था कि ये होगा, हुआ नहीं, उसके बाद इतना अविश्वास हुआ जो भगवान को, भगवान का जितना सारा मंदिर है वृंदावन में उड़ीसा में पूरी सब तोड़ने के लिए व्यवस्था किया। ये पाखंडी अपराध करते करते एकदम। और नराधम का व्याख्या ये है मानव गणों में हृदगत उच्च भाव रहित, हृदय में चित भावना का उन्मेष उतना नहीं हो पाया, और निरीश्वर नहीं थे, ईश्वर का मानते हैं, जैसे विद्यासागर जी, क्षमा करे हमने नाम भी बता दिया, हमने नाम भी बता दिया, ये कोई हिंसा करके नहीं बताए, विद्यासागर जी वो ठीक है, कोई बात नहीं, निरीश्वर नैतिक नीति है, बहुत बड़ा नीतिवादी है, कितने ईश्वर का मानते हैं, ईश्वर क्या चीज है, ईश्वर कहाँ है, विश्वास ही नहीं। ये समृद्ध एनो ये निरीश्वर नैतिक अगर माने भी कल्पित ईश्वरवादी, कल्पित ईश्वरवादी थोड़ा बहुत इमेजिनेशन कर लिया, और पंडित अभी माने हम पंडित हूं, अरे ईश्वर फिर क्या है वो। इसके बाद जोरो कार्यवादी, जोरो का जो जैसे एक उदाहरण दे, नराधम का उदाहरण दे दे, जैसे दक्ष प्रजापति नराधम है, कर्मकांडी है, कर्म में विश्वास रखने वाले हैं, जौरो कार्यविद, ये जो नाम है ना दक्ष प्रजापति, ये जो दक्ष ये जो नाम दिया गया भागवत में है, इसका भी एक व्याख्या है सुंदर। दक्ष का मतलब एफिशिएंट, दक्षों का अगर माने निकला जाए अंग्रेजी में इसका माने आएगा एफिशिएंट, मतलब वर्क है ना, ये किसी साधारण नहीं है, लेकिन फिर भी ये प्रजापति है, इसको पूरा ये जो प्रजापति का ग्रुप का पूरा श्रेष्ठ कंट्रोलर बना दिया ब्रह्मा जी, फिर भी देखो ऐसा बुद्धि खराब। तो ये प्रजापति है, प्रजापति का मतलब है प्रजापति दक्ष, दक्ष का मतलब है
ये कर्मकांड में दक्ष है, ये संसारी उन्नति में दक्ष है, बाकी उसका स्पिरिचुअल भावना जो है चित उन्मेष उतना तक नहीं जा पाता, ये नराधम है। शंकर भगवान वैष्णवानाम यथासंभु कुछ दिखा नहीं, कुछ दिखाई नहीं पड़ा। शंकर का ओर गाली देना शुरू कर दिया, बोला कुछ है नहीं, बंदरों का मापिक आंखें हैं, बेकार में अपना मासूम लड़की को दे दिया ब्रह्मा का कहने से, हैं ऐसा करके गाली देना शुरू कर दिया। अरे वैष्णवानाम यथासंभु उसको कोई गुण दिखाई नहीं पड़ता, उसको दिखाया पता शिव रूप, शिव नाम लेके रख, ये तो शिव नाम पकड़ता है, ये शिव इसका नाम है शिव, लेकिन ये अशिव है, अशिव मतलब अमंगल, ये कौन कर रहा है, दक्ष कह रहे, इसका नाम तो है शिव लेकिन असली में ये अशिव है, अमंगल। मसान में डोलते रहते हैं, छाई भस्सो सब लगाते हैं, बेकार पवित्र नहीं है, एकदम अपवित्र है, ऐसा करके गाली दे रहा। तो ये जो है ये नराधम, ये फिर भी योग्य कर रहा है। अरे योग्य काहे, काहे को योग्य कर रहे हो, योग्य कर रहे हो क्या, वैष्णव को गाली दे रहे नराधम। इसके द्वारा इसका चित भाव उच्च भाव रहित, इसमें चित भाव का उन्मेष नहीं है, निरीश्वर नैतिक, और अगर कभी थोड़ा बहुत माने तो कल भी तो ईश्वरवादी बार निर्विशेषवादी भी हो सकता है। पंडित मानिनी जर कार्यविद पुरुष को समझा जाए ऐसे। ये लोग माया के द्वारा अपर नो, ये लोग जो है ये जो नराधम जो है ये इसका उच्च भाव रहित नैतिक ईश्वर, और जो कल्पित ईश्वरवादी जो है पंडित है ना, ये जो है जर कार्यविद पुरुष, ये लोग माया के द्वारा अपहृत पुरुष, ये लोग का चिद वस्तु स्वीकार करके भी केवलाद्वैतवाद शून्यवाद प्रकृतिवाद प्रवृत्ति माया भ्रम के द्वारा दुष्ट मत आश्रय करके शुद्ध भक्ति तत्व नित्य स्वीकार करते नहीं। ये लोग का अंदर में असुर भावाश्रित हो, ये लोग दम्भ अहंकार सार्थो इंद्रियो परतंत्र होके जगत में सुख, जगत का जो सुख है मेटेरियल सुख के, इसका अन्वेषण में हर वक्त व्यस्त है। मेटेरियल सुख ये जगत में सुख अन्वेषण के लिए मत रहते हैं, और भक्तों साधुगण को, भक्तों और साधुगणों को ये लोग नीचा समझते हैं। और हर वक्त साधु संगो कभी भी नहीं करते, हर वक्त साधु संगो कभी करते ही नहीं ये लोग, इसलिए सर्व समय हर समय ये लोग साधु संगरूप सुकृति सुन्न, ये लोग अंदर में साधु संग करने का कोई भावना है ही नहीं, इसलिए इसे दुष्कृतो, ऐसा करके विचार किया। मूलो नराधम माया द्वारा परित ज्ञान और असुर भाव संपन्न, जैसे जड़ासंदर आदि जो है, जरासंदर आदि क्या, ये योग कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, दान दक्षिणा दे रहे हैं ब्राह्मण भाई ब्राह्मणों को, लेकिन भगवान में विश्वास नहीं, भगवान आया तो गाली देना सुन, साधु संग करते नहीं, असुर भाव संपन्न है, विश्वास ही नहीं है भगवान में, लेकिन योग बग जो है सब कुछ करते हैं, निर्विशेष मायावादी है, ये सब करते रहते हैं। सो ये जो श्लोक में बताया
नौ मांग दुष्कृतिनो मूढ़ा प्रपद्यन्ते नराधमः मायाया अपहृत ज्ञाना असुरम भावम आश्रितः। ये असुर भाव को आश्रय करके अपने को कृतकृतार्थ मानते रहते हैं, ये मानते रहते ब्रह्म। बलदेव विद्यावसन जी और व्याख्या किए बहुत सुंदर। ये जो मूढ़ा शब्दों का अर्थ सूत्रांग कर्म जड़ो अर्थात पशुतुल्य कर्म परायण, ये जो मूढ़ो शब्द है मूढ़ो शब्द के मूढ़ो ऐसा व्याख्या किया। ये जो इधर नौ मांग दुष्कृतनो मूढ़ प्रपद्यन्त नराधमः मया प्रत ज्ञान असुरम भावम आश्रिता। ये जो मूढ़ो अर्थात कर्म जड़ो अर्थात पशुतुल्य कर्म परायण ईदृशो मूढ़ व्यक्तिगण विष्णु रूपी हमको इंद्रियादि देवतार नय कर्मांग रूप में एवं जीवों का नय में मैं भी कर्माधीन हूं ऐसा याद करता है, मेरे को सोचता है। जैसे इंद्र आदि सब कर्म परदंत सारे के सारे किसी का रेहा नहीं है। अब्रह्म भुवना लोका पुनरावर्ति नहीं अर्जुन स्वर्गो का देवता किसी कारण का किसी देवता को अर्चन करे पूजन करे कुछ भी करे, ये लोग सोचते कि विष्णु भी ऐसा माफिक है कर्म परतंत्र है। और नराधम का व्याख्या किए बलदेव विद्यावसन, नराधम विप्रादि कुल में जन्म किया और नरोत्तमता प्राप्त किए, विप्रकुल में जन्म हुआ। जन्म होने के बाद ये सबसे ऊंचा कुल है, फिर भी असत काव्य असत अर्थोस आसक्त और पमरता भागी हर वक्त पाप पाप कर्म में लिप्त रहते हैं। हर वक्त जैसे कि बोला गया दैव कृत्य प्रतारित होइया होके हरि कथारूप सुधा परित्याग पूर्वक विष्ठा भोजी सुकर का मापिक खीर खंडो परित्याग करके पूरीश अर्थात टट्टी पेशाब खाने के लिए तैयार होता नराधम व्यक्ति। नराधम ये शब्दों में विश्वनाथ चकोती में पाषंडों का व्याख्या किया हमने पहले। नराधम शब्दों के द्वारा विश्वनाथ चकोती लिखे हैं जो लोग कुछ काल भक्तिमान रह के नरत्व प्राप्त हुआ अथवा मानव जन्म का जो स्वार्थक प्रयोग थोड़ा बहुत समझा था भक्तिमान हो के अंत में कुछ आशा रखा था, आशा पूर्ण नहीं भाई और साधन का दौर बेकार, ये साधन का कोई दरकार ही नहीं बोल के छोड़ दिया। अस्वेच्छाचारी भक्ति त्यागी ऐसा लक्षण नरा अधमत्व प्राप्त हुआ। नराधम मतलब नराधम और पाखंडी मतलब सेम है। और तीसरा जो है माया के द्वारा अपहृत ज्ञान व्यक्तिगण जैसा संखादि मत, ये भगवान को छोड़कर प्रकृति को ही कारण मानता है, भगवान को छोड़ दिया। माया के द्वारा अपहृत ज्ञान संपन्न व्यक्तिगण अर्थात संख्यादि मतावलंबी जे चारे हैं ये लोग असंख्य श्रुति के द्वारा हमारा सर्वज्ञत्व सर्वैश्वर्य परत्व हम जो सब कुछ देखता मुक्तिदायित्व प्रभृति धर्म प्रसिद्ध प्रतिपादित ये जो शास्त्रों का विचार है इसको फेंक देते हैं मानते नहीं, ये उल्टा व्याख्या करता है, भगवान को मानते नहीं। माया का द्वारा प्रभावित होके प्रताड़ित होके ऐसे ही व्यवहार में लगा रहते हैं, माया का प्रभाव के द्वारा ही ये लोग हजारों कुटिल कुयुक्ति
एक से दूसरे एक एक करके युक्ति लगाकर भगवत तत्व विज्ञान को तोड़ के माया को ही स्थापन, ये तो माया का प्रसाद है। शत शत कुटिल कुयुक्ति के द्वारा उद्बोधना करके ये अपना मस्ती में रहते हैं। शंख योगी प्रकृति को ही कारण मानता है। पुरुष जो है वो पुरुष को ऐसे सांख्य योगी प्रकृति और पुरुष दोनों को ही मिलाकर व्याख्या करते हैं, लेकिन प्रकृति को प्रायोरिटी दिया और पुरुष जो है निष्क्रिय निर्बल निश्चेष्ट बोल के व्याख्या किया। लेकिन शास्त्रों का विचार उल्टा, मैंने उल्टा मतलब ए लोगों का विचार उल्टा है। शास्त्रों का विचार है पुरुष चेतन वस्तु होने के कारण प्रकृति का अंदर में प्राण दिखाई पड़ता, अगर चेतन नहीं है पुरुष नहीं है तो प्रकृति कौन काम का, ये लोग उल्टा व्याख्या करता है। शिला चक्रवर्ती बात कह रहे हैं, शिला चक्रवर्ती बात कहते हैं जे शास्त्रादि अध्ययन अध्यापना करके, जैसे वृंदावन दास ठाकुर चैतन्य भागवत में बताया गौर्धवेर प्राय शास्त्रो वही मौर्य, इन बंगाली लिखा हुआ है, वृंदावन दास ठाकुर लिखा है गर्धव गर्धव जैसे अपना पीठ पे बोझ लेते हैं, वृंदावन दास ठाकुर कहते हैं कि गौर्धव जैसे बोझ लेते हैं, ये शास्त्रों इन लोगों के लिए बोझ है, शास्त्रों का अर्थ नहीं जानते, अध्यापन अध्ययन ये तो करते रहते हैं, शास्त्रादि अध्ययन अध्यापना आदि करके भी माया का द्वारा अपहृत ज्ञान विश्वनाथ चतुर्थी बताए। ये शास्त्रादि अध्ययन अध्यापना तमाम करने का बावजूद माया के द्वारा अपहृत ज्ञान होकर वैकुंठ में विराज तो भगवान नारायण हैं, ये जो है ये लोगों को ये सकल मुक्ति, ये जो मूर्ति है नित्य मूर्ति है विष्णु मूर्ति, विष्णु मूर्ति फिर राम नृसिंह वराहो, ये सब जो नित्य भगवान का स्वरूप है, ये भगवान का नित्य स्वरूप का भजन नहीं करते, मानते नहीं, माया के द्वारा अपहृत ज्ञान वैकुंठ विराजित जो नारायण मूर्ति आदि सर्वकालिक जो नित्य उपस्थिति है ये भक्ति का उपजनी, ये जो है ये लोग भक्ति करते नहीं। मानुसिंह तनुधारी, हम जो मानुसिंह तनुमाश्रित होके जो मैं आता हूं जगत में, ये मूढ़ोगण मेरे को अवज्ञा करते हैं, ये आया है इस जगत में तो इसीलिए भगवान तो आदमी का मापिक ही है, राम भी है कृष्ण भी, ये तो आदमी का मापिक, ये तो हमारा मापिक है। सो चक्रवर्ती बाद ऐसा व्याख्या किए माया अपरितो ज्ञान चतुर्थ असुर भाव आश्रित, ये लोग माया का प्रभाव के द्वारा चिन्ह मात्र ब्रह्म स्वीकार करता है, जैसे जरा संदर आदि असुरगण ये निखिल आनंद कंदो हमा भगवान को तीर लगाता है अस्त्र प्रहार करने के लिए व्यस्त हो जाता है, लेकिन जोगो भी करता है, जोगो करता है, इसलिए ये जो है असुर भाव मास्तित्व आश्रय लेके माया का प्रभाव के द्वारा चिन्ह मात्र ब्रह्म स्वीकार करते हैं, और जरा संदादि असुरगण जैसे निखिल आनंद गंध भगवान का शरीर में अस्त्र प्रहार करने के लिए व्यस्त हो जाता है, लेकिन अब यज्ञ करने के लिए भी तैयारी है, अब दान दक्षिणा भी देते हैं ब्राह्मणों को, ये क्या है, तो असुर है, असुर भाव आश्रित हो ये लोग जो है, ऐसा किस्म का व्याख्या किया। अतः देखा जाता है कि पशुतुल्लो, अतः ये देखा जाता है कि पशुतुल्लो मूढ़ो कर्मीगण
जिसका अंदर में चेतन बोल के कोई वस्तु बचा ही नहीं, ऐसा माफिक पशु तुल्लो पूर्व चेतना गया, पशु तुल्लो मूढ़ो कर्मीगण और भक्ति त्यागी नराधमगण श्री राम कृष्णादि भगवत विग्रह के अवज्ञकारी अपरित ज्ञानीगण और असुर भाव संपन्न मायावादीगण, ये चतुर्भुज व्यक्तिगण मेरा भजन नहीं करते। चार किस्म का पहले भगवान कह रहे हैं कि कौन चार किस्म का जनता मेरा भजन नहीं करते, इसके बाद बताएंगे कौन कौन चार किस्म का जनता हमारा भजन करता है, ये अलग सा है विचार। अतः ये देखा जाता है कि पशुतुल्लो मूरो कर्मीगण, जिसका चेतना पूरा ड्रॉप हो गया पूरा, पशु का तुल्य पशु का माफिक, जैसे सूरत राजा, सूरत राजा पशु का माफिक अपना लाभ उठाने के लिए कर्मकांडी और देवी का पूजन किए, सूरत राजा का प्रसंग आता है, नारद जी महाराज उसको समझाए, महाराज अब हजारों हजारों पशु का बलिदान किए, ये सब पशु आपको भी बलिदान देने के लिए खड़ा हुआ है, तीव्र मनुना क्रोध लेकर। ये जो सूरत राजा है कर्मकांडी है और अपना लाभ लुस्कान इसका विचार में लगा, पशु तुल्लो कुछ भावना है नहीं, देवी पूजा के लिए पशु बलि दे रहे, पशु तुल्लो कर्मीगण चेतना जिसका बिल्कुल नहीं है, और भक्ति त्यागी नराधम गौन, पहले थोड़ा बहुत भक्ति का यूटिलिटी समझा उसका बाद फेंक दिया घोर बेकार, और भगवान का जो स्वरूप है राम नृसिंह आदि भगवत विग्रह में अवज्ञाकारी मानते नहीं, अवज्ञाकारी ज्ञानी गण और असुर, जिसको चिन्ह मात्र अनुमति मायावादी चिन्ह मात्र अनुभूति जिसका वो लेकर मायावादी गण निर्विशेष ब्रह्म, ये जो असुर भावापन्नो मायावादी गण, ये चार किस्म का आदमी हमारा बिल्कुल भजन करते नहीं। भगवान कह रहे हैं चतुर्विद दुष्कृति परायण, ये जो व्यक्तिगण जो है श्री कृष्ण कह रहे हैं कि शरणागत हो नहीं पाते, संभव नहीं। अगले श्लोक में ये तो चार किस्म का आदमी के बारे में बताया भगवान, चार किस्म का आदमी के बारे में जो लोग हमारा चरण में शरणापत्ति स्वीकार नहीं करते, मूढ़ो नराधम मायादरा अपरित ज्ञान जो है, असुर भाव संपन्न जो है, ये सारे जो है चार किस्म का हमारा शरण में नहीं आते कभी भी। अभी भगवान कहने जा रहा है अगले श्लोक में, ये चतुर्विदा भजन्ते मां जनहा सुकृतिनो अर्जुन आर्तो जिज्ञासुर अर्थार्थी ज्ञानी चो भरतर्षव, चतुर्विदा भजन्ते मां, आ चार किस्म का व्यक्ति है जो मेरा भजन करते हैं, कौन कौन है? चतुर्विदा भजन्ते मांग जनहा सुकृतिनो अर्जुन, ये लोगों का सुकृति है अर्जुन, ये लोगों का चार कैटेगरी है, एक है आर्तो है, जिज्ञासु है, अर्थार्थी है और ज्ञानी है, इस बारे में थोड़ा बहुत टच भी दिया था मैंने पहले, आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी, ये चार प्रकार का व्यक्ति, ये चार प्रकार का व्यक्ति होने से ये मेरा भजन करता है, लेकिन इसमें एक विचार है, ये चार किस्म का व्यक्ति हमारा भजन करते ठीक है, लेकिन ये कब करता है? चार प्रकार का व्यक्ति जब मत प्रसाद या तो मेरा भक्तों का प्रसाद के द्वारा आरती जिज्ञासा अर्थार्थो ओ ज्ञान रूप जो विषय है ये सुन्न होके सुकृत मन तो हो जाता है, इसलिए इधर जो बताया था जो ये जो आर्तो अर्थात आर्तो जैसे उदाहरण रोग के द्वारा या शत्रु के द्वारा अभिभूत होकर भयाभिभूत हो जाता है आर्तो है, ये भगवान ऐसा करके
शरण में आता है। और जिज्ञासु मतलब आत्मजिज्ञासी, आत्मज्ञानार्थी, इसके बोले जिज्ञासु, नहीं तो जिज्ञासा किस काम का है, अथो तो ब्रह्म जिज्ञासा, अथो तो तत्व जिज्ञासा है, अथो पृच्छामि संसिद्धि इत्यादि जो आत्मजिज्ञासा, आत्मजिज्ञासा माने ये आत्मज्ञानार्थी, ये जिज्ञासु का कैटेगरी में आता है। अर्थार्थी, जो अर्थार्थी हम अंग्रेजी कथा में ये भक्तिविनोद ठाकुर का जो व्याख्या है, इसमें कैसे अनर्थ किस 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 कितना प्रकार का है, अनर्थ है कैसे हटाया जाए, भजन भजन रहस्य में सब चर्चा किया था बहुत दिन पहले। ये चतुर्विधा, चतुर्विधा ये जो है, तो ये जो ज्ञानी हो गया तत्वज्ञानी, हाँ चतुर्विधा, तो आर्थो जिज्ञासु हुआ, अर्थार्थी हुआ, और ज्ञानी च अर्थात तत्वज्ञ ज्ञानी, जिसका तत्वज्ञ ज्ञानी। ये जो चतुर्विधा सुकृतिनो अर्थात वैदो वैद जीवना स्थित चारि प्रकार सुकृतिशील जना जन समूह माँ आमा के माम भजनते, हमको भजन करता है। इसका व्याख्या में भक्तिविनोद ठाकुर जी ने कहे कि ठीक है, ये तो है ही है, आर्तो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी आर्तो, जैसे गजेंद्र का उदाहरण है आर्तो है, आर्तो और जिज्ञासु, जिज्ञासु अर्जुन भी जिज्ञासु है, हैं परीक्षित महाराज भी जिज्ञासु, अर्थार्थी का अंदर में ध्रुव महाराज का नाम ले लो ध्रुव महाराज, ज्ञानी चार भक्त ज्ञानी, इसमें चतुसन आदि जो है भक्तिविनोद ठाकुर का एकदम साइंटिफिक व्याख्या है। क्योंकि गजेंद्र का ऊपर, गजेंद्रों का पहले का जो भजन हुआ था उसमें अपराध हो गया था, इसलिए हाथी जन्म हुआ गजेंद्रों, इसका नाम था इंद्रद्युम्न महाराज, और इंद्रद्युम्न महाराज जो भजन किए मंत्र जप किए ये हाथी जन्म में, इस हालत में अचानक याद हो गया, इसीलिए लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है जजाप परमम जपम प्राग जन्मानुशिक्षितम, जप करना शुरू कर दिया भगवान का नाम, जजाप परमम जप्यम, परम जप करने वाला जो भगवान का नाम है, ये भगवान का नाम लेना शुरू कर दिया, और आर्तो तो है ही है, ये भगवान इसका पुकार को सुना किस लिए, क्योंकि ये आर्तो है, आर्तो तो बहुत आदमी हो सकता है, लेकिन ये जो आर्त है बहुत टाइम तक देख लिया, ये किसी हालत से रक्षा मिलना संभव नहीं है, हजारों दिव्य वर्ष जो है युद्ध किए होने के बाद अपना जो जितना सर हौसला खो बैठा है, वो सोचा अब मेरा कोई रिहा नहीं है, मैं मरने वाला हूँ, तैयार कर लिया, अब इसी हालत में किसी का ऊपर भरोसा छोड़कर एकमात्र रूप से गजेंद्र भगवान का शरण में गया, और ऐसा पुकार लगाया जैसे ये पुकार भगवान का जो नाम है भगवान का चरण को स्पर्श किया। तो भक्तिविनोद ठाकुर का जो कहना है इतना विज्ञान भी साइंटिफिक है, जैसे एक और उदाहरण एक दे दे, जैसे द्रौपदी, द्रौपदी जब भी साधारण नहीं है, लक्ष्मी अंश में जन्म अग्नि से प्रकट भई, लेकिन ये द्रौपदी का जो बात है, जब भरा सभा में असेंबली में पूरा सभा का अंदर जब दुर्योधन का इच्छा के अनुसार दुशासन का पर उतर रही है नंगा करने के लिए, इसी अवस्था में भगवान को पुकारा, बाद में पहले सोचे कि ये सभा का अंदर में जो बड़े बूढ़े हैं पितामह भीष्म आदि द्रोणाचार्य, शायद ये लोग आपत्ति करेंगे, ये क्या कर रहा है तू,
फटकार देंगे, लेकिन कुछ नहीं किए। पहला भरोसा गया, दूसरा भरोसा हुआ कि चलो ठीक है, ये युधिष्ठिर महाराज कम से कम गुस्से में आके तो कुछ कहे करे, भीम है ये तो कुछ करेगा। एक के बाद दूसरे का ऊपर भरोसा रखते हुए द्रौपदी जी रो रही है। अंतिम में जब देखी जो किसी ने मेरे को रक्षा नहीं की, तब भगवान को पुकार लगाए। जब पुकार लगाए भगवान वस्त्र रूप धारण करके द्रौपदी के शरीर में अच्छा आच्छादन देने के लिए उतर आए। ये देखो कितना सुंदर बात है, गजेंद्रों का ये पेनफुल सिचुएशन में एकदम होपलेस कंडीशन में चला गया, बस तब याद आया जजाप परमम जपम प्राग जन्मानु शिक्षितम, तब भगवान का जो करुणा है करुणा को आकर्षित, भगवान का करुणा को आकर्षण की। और द्रौपदी जी का बारे में भी है, जिज्ञासु अगर अर्जुन का नाम पकड़ा जाए तो ठीक है, इसमें भी देखो भगवान का कृपा भाई, अर्जुन तो तरह तरह का प्रश्न किए जब भी ये लीला है। परीक्षित महाराज भी, परीक्षित महाराज का ऊपर भी सुखदेव गोसाई का कृपा भाई भगवान के द्वारा डिप्यूटेड है। सुखदेव गोस्वामी के जो आगमन है ये यूं सच लो कि भगवान हृदय में बैठकर प्रेरणा दिए कि इधर आए, नहीं तो कोई बुला के तो नहीं लाए। तो इसमें भगवान का ही कृपा साबित होता है कि भक्तों का माध्यम है परीक्षित महाराज। अर्थाति का अंदर में ध्रुव महाराज का, लेकिन ध्रुव महाराज जो है भजन करना शुरू तपस्या, लेकिन तो तपस्या कैसे हो ही नहीं सकता क्योंकि गुरुकरण हुआ नहीं। भगवान ने जोर जोर से भेजे, नारद जाओ ये बच्चा जो है भजन कर रहा जंगल में, हम कैसे जाए, इसको तो गुरु नहीं भाई, जाओ तुम गुरु का काम करो, कृपा करो। तो नारद जी आके समझाए बुझाए, मंत्र दी, और उसके बाद 6 महीना का अंदर में भगवत प्राप्ति हुए। सो आर्थों का उदाहरण दिया, जिज्ञासु को अर्थाति का उदाहरण दिया, ज्ञानी चार ज्ञानी जो है चतुष्सन का, ये भी भगवान का सामने ब्रह्मा जी का पास भगवान का जो दिव्य महिमा सुनकर, ये चतुष्सन पहले जो उत्पत्ति है अग्रजो शंकर भगवान से भी बड़ा है, शंकर भगवान का दादा लगता है, माने बड़े भाई, शंकर भगवान का एल्डर ब्रदर्स है, लेकिन अग्रजो। लेकिन ब्रह्मा जो ये चतुष्सन का जो जन्म भय चतुष्सन सनंद सनातन सनत कुमार आदि, तो ब्रह्मा जी ने आदेश किए तो संसार को आगे बढ़ाओ, तो इन्होंने इनकार कर दिया, नहीं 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 ये सब हम नहीं करेंगे। ब्रह्मा जी ने बोला संसार को आगे बढ़ाओ, ये बोला हम संसार भंसार हमसे नहीं होगा होगी, बस छोड़ दिया। तो ब्रह्मा जी सांप दे दी, तो रह जा ऐसा बच्चा का माँ भी, ऐसा बच्चा कभी भी रह जा 5 साल का 4 साल का बच्चा को ना जा, सांप दे दी, ऐसे तो बहुत उम्र वाले है। अब ब्रह्मा का पास भगवान का महिमा सुनकर भगवान का जो चंदन पुष्प है तुलसी है, ये वैकुंठ जगत में गया उधर जो बहुत जय विजय का कहानी है, ये हमने भगवत कथा में चर्चा की। इस समय भगवान का जो चरण कमल का जो तुलसी दल जो है, अगरु चंदन तुलसी ये समर्पित जो पुष्प है, इसका गंदगी जो है अंदर में गया, चकार तेषां संक्षोभम, अंदर में भगवान का चरण में अर्पित जो तुलसी चंदन फूल, इसका जो बास सौगंध आया, तो चकार तेषां संक्षोभम अक्षर जूषामुपी चित्त तोनः, इसका जो चित्त तनु जो है लिखा हुआ है भागवत में, इसका जो चित्त तनु है मन, ये चित्त है, ये जो
चकार तेषाम संक्षोभम क्षोभित हो गया। इसका इंद्रिया जो है नासा इंद्रिय सब कुछ और चित्त एक क्षोभित हो गया। क्यों? भगवान का चरण अक्षर जूसामोपी चित्त तन हो। जब भी ये अक्षरों माने ओम इति एकाक्षरम ये ब्रह्म मंत्र का उपासक थे फिर भी ये भक्त बन गए। तो भक्तिविनोद ठाकुर का जो एकदम साइंटिफिक व्याख्या विचार है ये आज आगे चलकर फिर देखेंगे, है ना। तो आतो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी ये चार प्रकार का व्यक्ति जब मत प्रसंग मत प्रसादे हमारा प्रसाद के द्वारा कृपा के द्वारा बा मत भक्त प्रसाद के द्वारा इसका परिवर्तन हो जाता है। इसका अंदर में जय गजेंद्रो देखो गजेंद्र, अब तो टाइम कम है इसलिए बता नहीं सकता। गजेंद्रो जो है गजेंद्रो का जो स्तुति है गजेंद्र का स्तुति में वेदांत सूत्र का माविक सुंदर बताए भगवान यत्रो येनो यतो यसो यस्मै यद यद यथा यदा जो भगवान ऐसा है जो वो मेरे को विमोक्षण कर दे भगवान ये हाथी जन्म के लिए आपको शरण में प्रार्थना नहीं करता हूँ बहुत सारे ज्ञान गर्भ कथा इतना ऊंचा किस्म का प्रार्थना है ये वेदांतों का एकदम सार वस्तु है। ये प्रार्थना की है ये गजेंद्र जो है पहले जो प्रार्थना शुरू किए ये प्रार्थना में कुछ सार वस्तु नहीं था लेकिन जब जप करना शुरू कर दी याद आ गया तब इसका अंदर में जो प्रार्थना है इस प्रार्थना के द्वारा भगवान रेस्पॉन्स किया अतः उत्तर दिया। ठीक है चलो गजेंद्र का आरती इसका जो प्रार्थना है इसके मारे भगवान आकर्षित हो गया। क्यों क्यों? क्योंकि गजेंद्र जो पहले प्रार्थना किए ये अपना विमोक्षण के लिए बाद में जो स्तुति शुरू किए भगवान के चरण में प्रार्थना इतना तक पहुंचा कि भगवान को बोले जी हमारा ये हाथी शरीर का विमोक्षण के लिए भगवान आपके चरण में मैं जाचना नहीं कर रहा हूं। मतलब क्या है भक्ति ठाकुर जी ने बोले आर्तो व्यक्ति उसका आरती छोड़ दे कि भगवत प्राप्ति हुआ तो आरती क्या करे। जब भगवान समझ में आए मेरे को बचा लो ये तो आता नहीं भक्तों का। विश्वनाथ चकुदे आगे चल के देखोगे भगवान हमको बचा लो ये भक्तों कभी ऐसा भी नहीं बोलते। कभी कभी अगर मुख से निकल गया कैसे निकाला विश्वनाथ चकुदे का व्याख्या है इस विषय में। तो आर्तो व्यक्ति अपना आरती छोड़ दे अपने को बचाने के लिए। जिज्ञासु व्यक्ति का समाधान हो गया वो जितना सारे प्रश्न शुरू किया उसका जिज्ञासा का समाप्त हो गया क्योंकि जिज्ञासु व्यक्ति उत्तर अगर मिला तो उसका जिज्ञासा का समाप्ति। भाई मेरा बात समझा नहीं आई बात समझ में? आर्तो व्यक्ति का आरती खत्म हो गया भगवान का कृपा से या तो भक्तों का कृपा से। जिज्ञासु व्यक्ति का जिज्ञासा का समाप्त हो भाई भक्तों का कृपा से या भगवान का कृपा से। अर्थार्थ व्यक्ति ध्रुव महाराज कहना शुरू कर दिया भगवान हमको नहीं चाहिए राज्य राजधानी पहले तो मंगा स्थाना विलासिंग सपसि स्थितम है ऐसा शुद्धोदय में ऐसा व्याख्या है हरिभक्ति शुद्धोदय इसमें व्याख्या है स्थाना विलासिंग तपसि स्थितम अर्थार्थी व्यक्ति ध्रुव महाराज जी का नारद जी का जो संग है नारद जी की कृपा के द्वारा भजन के द्वारा इसका जो अर्थों का जांचना है ये इसका समाप्ति हो गया। अज्ञानी व्यक्ति जो चतुस्सन है इसका भी जब भक्ति आया वो ज्ञानी तो है ही है और इसका बाद एक अक्षर ब्रह्मों का आराधना करते हुए आगे चल रहा था उसका बाद भक्तों का संग हुआ भगवान का कथा के द्वारा उसका ज्ञानी का जो ज्ञान रूप जो ज्ञान ज्ञान रूप दोष ये जो ज्ञान है निर्विशेष ज्ञान ये तो दोष है ये सारे दोष जब शून्य हो जाता है समाप्त हो जाता है
तब ये लोग सुकृति नो अर्जुन हो, ये सुकृति मन तो हो जाता है। हा सुकृति मन तो भक्तिमुखी सुकृति, ये भगवन्मुखी सुकृति नहीं है, ये सुकृति जो है ये सुकृति मन तो हो जाता है। तब ये चारी पुकुर का चारी किस्म का ये सुकृति मंत्र पुरुष जो है हमारा भजन करते रहते। और दुष्कृति व्यक्तिगणों का पक्ष हमारा भजन दुर्घट है, असंभव है, क्योंकि ये लोग क्योंकि इसमें क्रमोन्नति का पंथा नहीं, इसमें बाहर जाए कैसे, इसमें बाहर जाने का वे आउट तो नहीं है, इसमें तो वे आउट है नहीं। इसी बीच में भक्तिमंत कह रहे हैं इन तन मध्य, इस बीच में कदाचित, कदाचित किसका अकस्मित, अकस्मित रूप परिवर्तन होता है। अगले दिन चर्चा करेंगे इस विषय में, अकस्मित हठात, कदाचित किसी को आकस्मिक प्रथा के द्वारा भगवत भजन लाभ हुआ है, ऐसा बहुत उदाहरण है, ऐसा है। जैसे अजामिल है, अजामिल कैसा हुआ, और फिर विष्णुदूत का संग हुआ, भक्ति लाभ हुआ। इस विषय में खुला चर्चा करेंगे अगले दिन, ये इम्पोर्टेंट विषय है, ये नहीं समझने से आगे आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है, इसलिए इसको चर्चा करना बहुत जरूरी है। ये छोड़ के यार आगे बढ़े तो ठीक नहीं, ये इस पहले ये इसका खुलासा करें, उसका बाद आगे जाए। आद्यांत बंतो एवैसाम लोकहा कर्म विनिर्मिता दुःखोदरकहा स्तमो निष्ठा खुद्रा मंदा सुचार्पिता मय्यार्पितात्मनः सभ्यो निरपेक्षस्य सर्वतः मयात्मना सुखम यत्त्वात् कुतः स्वाद विश्वयात्मना विश्वात्मना वांछाकल्पतरुवस्य के पासिन्द भवेत् पतितानां पावनं भवेष्णभ्यो नमः।